नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करते हैं अपने वीडियो में। और आज हम आपको लिए बनाने जा रहे हैं हेल्दी चाय, जिससे पी करके आप स्वस्थ और हेल्दी बनेंगे। ये चाय दोस्तों, इसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं है। आप जो नॉर्मल रेगुलर घरों में जो यूज चाय पीते हो, उसका जो बनाने का तरीका है वो बिल्कुल अलग है और इसका बिल्कुल अलग है। तो अगर आप चाय से लुत्फ उठाना चाहते हो और अपनी जीवन को हेल्दी रखना चाहते हो और अपनी बॉडी को हेल्दी रखना चाहते हो, तो बने रहिए हमारी वीडियो से। तो हमने ये 2 कप पानी ले लिया है और 2 ही कप हमने इसमें दूध डाला है पहले ही। ये मैं 4 लोगों के लिए 4 कप चाय बना रहा हूँ। तो बेसिकली हम घरों में क्या करते हैं, पहले हम पानी में चाय पत्ती उबालते हैं, अदरक उबालते हैं, दूसरे एक्स्ट्रा जो भी हम डालते हैं वो उबालते हैं। लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, वो बहुत ही हानिकारक चाय होती है हमारे लिए दोस्तों। उससे जो भी चाय पत्ती होती है वो पूरी ही अपना जो उसका बुरा असर है, वो प्रभाव वो छोड़ जाती है। तो हमें लेना क्या क्या है दोस्तों, हमें 2 इलायची लेनी है, थोड़ी सी ये सौंफ लेनी है, और ये है दोस्तों कच्ची हल्दी, इसको हम यहाँ हल्दी भी बोलते हैं। ये सेहत के लिए बहुत ज़बरदस्त है। और ये है अदरक का टुकड़ा। हमें इतना नहीं लेना है, ये मेरे को जस्ट थोड़ा थोड़ा लेना है। तो इसको अच्छे से हम पहले इलायची को क्या करना है, उसको आपको अच्छे से इसको कूट लेना है किसी भी हिमाम दस्ते में या मिक्सी में भी। इसको पूरा एक बड़े बहुत 50 ग्राम इलायची को पेस्ट बना करके रख लें। इसके जो दाने बिल्कुल क्रश हो जाने चाहिए, इतना पीसना है। ये हमने ऐड कर लिया इसके अंदर अपना सौंफ, और इसको अच्छे से बॉईल करना है। इसके अंदर हमने भी कोई चाय पत्ती नहीं डालनी है दोस्तों। घरों में हम चाय पत्ती वाली जो चाय पीते हैं, आपको पता है कि वो बहुत ही हानिकारक होती है। और इसको हम थोड़ा थोड़ा कस लेंगे, घिया कस की तरह। क्योंकि हमारे पास आप घिया कस से भी कस सकते हो, मैं इससे चाकू से बारीक काट लूंगा इसको। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डाल सकते हो इसको। हल्की आंच में आप इसको अच्छे से पकाएं और उसको बॉईल करना है बिना चाय पत्ती के। इसमें आप तुलसी पत्ता ऐड कर सकते हो, क्योंकि आज द्वादशी है, द्वादशी को तुलसी पत्ता नहीं तोड़ते हैं, तो इसलिए मैंने तुलसी का पत्ता इसमें सेवन नहीं किया है। इसमें आप 2 तुलसी के पत्ते डाल सकते हो, जो कि आपकी हेल्थ के लिए 4 चांद लगा देगी दोस्तों। और अब हम ये अदरक ले रहे हैं, अदरक को भी आपको कद्दूकस करके या फिर चक्कू से ही थोड़ा थोड़ा कस लेना है। तो इसको उबालना है दोस्तों, आपको सारी सामग्री को मिक्स करके इसको अच्छे से उबाल लो जी। छोटा छोटा इसके पीसेस करके डाल दो। और देख रहे हो आप, चाय ये बिल्कुल जो हमने मिक्स करा वो सब कुछ उबल गई है। इसके अंदर जो फ्रेगनेंस है, इसके अंदर सब सारी फ्रेगनेंस आ चुकी है। सौंफ की फ्रेगनेंस आ चुकी है, इलायची की इसके अंदर फ्रेगनेंस बहुत ही अच्छी आ रही है। उसको आप देख रहे हो, कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है। आप इसको एज इट इज भी पी सकते हो। अगर आप एज इट इज पियेंगे तो आपको बहुत ही फायदेमंद होगा। लेकिन अगर चाय के जो शौकीन है, उनको चाय का उसको कलर दिखाना है, तो उसमें हल्की सी पत्ती डाल सकते हो। एक तरह से दोस्तों ये जो दूध है, ये एक तरह से आपके इम्यूनिटी बूस्टर दूध बन चुका है इस टाइम में। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे चाय की पत्ती अपने टेस्ट अकॉर्डिंगली। कोशिश करना कि हमने ये लिए आधी से पौना चम्मच चाय की पत्ती हमने इसके अंदर डाली है। और यहाँ पर हम चीनी की जगह हनी का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि दोस्तों आपको पता है चीनी बहुत ही हानिकारक है। चीनी और नमक तो जहर है हमारे शरीर के लिए, लेकिन लोगों के पास इसका विकल्प तो है, लेकिन लोग अभी इतने अवेयर नहीं है। एक रिसर्च में पाया गया, अगर चीनी और नमक हमारे घर से निकाल दिया जाए तो 45% बीमारी हमारे घर से निकल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ये एक रिसर्च में पाया गया है। तो यहाँ हमने शहद लेंगे, 1-1 चम्मच कप के अंदर डालेंगे।
और बाद में इसको अपने हमारा चाय जब बन जाएगी, हमने धीमी आंच में इसको पका रहे तब तक। ये बिल्कुल हेल्दी चाय है, इसका बिल्कुल भी कोई दुष्परिणाम नहीं है। आपकी सेहत के लिए बिल्कुल परफेक्ट चाय बनी है। हर्बल चाय आप इसको बोल सकते हो। जो चाय के शौकीन है उसके लिए भी ये एक रामबाण उपाय है। तो तीनों कपों में आप इसको सर्व कर लोगे अच्छे से। चाय को दोस्तों कभी भी खाली पेट आपको नहीं पीनी है सुबह सुबह। आप ये सुबह पी सकते हो क्योंकि ये चाय नहीं है। लोग चाय सब बनाते लेकिन जो उसका तरीका है, तरीके पे ही दोस्तों, जो आप बोलते हो ना, जो हर एक का टेस्ट अलग होता है, वो टेस्ट अलग नहीं होता, वो उसको बनाने का तरीका, कौन सी चीज आपको किस टाइम डालनी है, उस तरीके से वो स्वाद उस चीज के अंदर आ जाता है। बनाना सबको आता है लेकिन जो सही टाइमिंग जो दोस्तों यहाँ पे देखने वाली है, टाइमिंग अगर इसके अंदर आपको आ गई तो आपकी जो चाय है वो जबरदस्त बनेगी। आपको चाय का अनुभव भी आएगा, लेकिन आपकी ये चाय जो होगी बिल्कुल हेल्दी चाय होगी इस टाइम। ये देख रहे इसका बिल्कुल अच्छा कलर आ चुका है इस टाइम, और इसको देख करके मेरे मुंह में पानी आ चुका है इस टाइम। आप इनको आप ये 6 साल से ऊपर, 7 साल से ऊपर के बच्चों को भी आप आधा आधा कप इसको पिला सकते हो, जिससे कि इसकी इम्यूनिटी बिल्ड हो। बिल्कुल इम्यूनिटी बूस्टर टी है दोस्तों ये। अब हम इसको छान लेंगे। अगर आपके पास दोस्तों शहद हनी नहीं है तो आप मजबूरन में चीनी का उपयोग कर सकते हो। और एक खांड आती है दोस्तों, या ब्राउन शुगर है, वो भी आपके हेल्थ के लिए अच्छी है, लेकिन ब्राउन शुगर थोड़ी सी कॉस्टली होती है। शहद का आपका थोड़े में ही काम हो जाएगा। तो हमारी ये चाय बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है दोस्तों। ये चाय बिल्कुल जरूर बना के देखना, और इससे आपके हेल्थ बेनिफिट बहुत, आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, आपकी खांसी की दिक्कत है वो खत्म हो जाएगी, कोई भी पेट में एसिड है वो खत्म हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों, अब आपसे इजाजत लेते हैं, और हमारी चाय बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसका सेवन करेंगे और लुत्फ उठाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।